अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सर्दियों में नज़ला ज़ुकाम से बचने के लिए आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कहवा और उसकी फ्यू आसान सी टिप्स, आसान इंग्रेडिएंट्स जो आपके किचन में ही मौजूद होंगे। बहुत सिंपल है, कुछ ही इंग्रेडिएंट्स इसमें जाएंगे जिसमें शामिल है अदरक और दारचीनी, हल्दी और लेमन यहाँ पे पूरा ये इसको काट के हमने थोड़ा सा इसमें ऐड करना है। दालचीनी एंटीऑक्सीडेंट, अदरक में भी बहुत सी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। हल्दी अंदर के जो आपके ज़ख्म होते हैं उसको कवर कर देते हैं, हील करने में बेस्ट। तो सारी चीज़ें जो भी थी वो इसमें फ़ायदेमंद होने वाली हैं, आपको सर्दी ज़ुकाम से भी बचाएंगे। आप बच्चों पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं। बहुत ज़्यादा अगर मसाले वगैरह डालेंगे तो बच्चे नहीं पी सकेंगे और हम बड़े भी नहीं इतना पी सकते, तो इसलिए इसको सिंपल ही रखेंगे और ये बहुत ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा इससे, ट्राई करें इसे। मैंने 3 कप वाटर ले लिया है, उसमें मैंने अदरक बिल्कुल बारीक काट के डाली है और साथ ही दालचीनी। जब ये सही बॉईल हो जाएंगे तो पिंच एक हल्दी आप इसमें ऐड करेंगे। दालचीनी और अदरक डाल के इसको अच्छे से पहले आपने पकने देना है, उसके बाद आपने एंड पे हल्दी ऐड करनी है। और जब ये बॉईल आ जाएंगे 2-3 तो फिर हमने इसको उतार देना है। अब हम कप में थोड़ा सा लेमन ऐड करेंगे, थोड़ा सा हमने ऐड करना है, ये डिपेंड करता है। अगर आपको पसंद है फ्लेवर लेमन का तो आप ऐड करें, वरना आप स्किप कर दें। साथ ही मैंने हनी इसमें ऐड किया, चम्मच शहद का छोटा चम्मच, वो भी आप इसमें ऐड करें और फिर आप इसको इंजॉय करें। यहाँ पे इसका कलर ये इसमें पिक्चर में सही नहीं आ रहा, वीडियो में सही नहीं आ रहा, पर बहुत अच्छा सा इसका कलर आया था। और मैंने बच्चों को भी इस तरह फीडर में डाल के दिया है। आई होप आप भी इस्तेमाल करेंगे ये रेमेडी। सब्सक्राइब टू माय चैनल प्लीज़। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।